गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, नाउ वी आर स्टार्टिंग द नेक्स्ट चैप्टर दैट इज कंप्यूटर नेटवर्क कॉन्सेप्ट टू। इन अवर प्रीवियस चैप्टर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द नेटवर्किंग बेसिक्स, वी हैव सीन द टर्मिनोलॉजीज, वी हैव सीन द डिवाइसेज दैट वी यूज्ड इन नेटवर्किंग। नाउ वी आर कंटिन्यूइंग विद सम प्रोटोकॉल्स, सम न्यू प्रोटोकॉल्स एज वेल एज द डिफरेंट मीडियम्स दैट इज टू बी यूज्ड टू कनेक्ट द डिफरेंट डिवाइसेज। The network can be or networking devices can be connected with the help of wire or wireless. So we will see both two aspects. So let us start. So we know very well what is the protocols. Protocol are the rules that governs the communication in a network. यदि हमको एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में कम्युनिकेट करना है या फिर हम चाह रहे हैं कि कम्युनिकेशन हो, तो वो कम्युनिकेशन कैसा होगा, कैसे उसके लिए रूल्स रेगुलेशन डिसाइड होंगे, वो सभी प्रोटोकॉल्स होते हैं। ओके, सो यूजिंग दिस फिगर यू कैन सी HTTP, TCP, POP3, UDP, IP, Ethernet प्रोटोकॉल। सो ऑल दीज आर प्रोटोकॉल्स, राइट? सो दीज प्रोटोकॉल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज दीज रेगुलेट द कम्युनिकेशन इन ए नेटवर्क। Moreover, these protocols also forms the two models. First one is OSI and second is TCP/IP model. So here TCP/IP model has mentioned because it is very important model and using this internet works. So let us see, this model have four layers: link, internet, transport and application. We will see it in later, no issue. Now continue with protocols again. So these rules allows us to frame the policy that how to communication is performed between the two or more devices which are the part of a network. Okay, so protocol is the standard for a network. Now let us see the types of protocols. Okay, TCP/IP protocol, FTP, PPP, HTTP and SMTP, and at the last POP3. So TCP/IP stand for transmission control protocol, FTP stand for file transfer protocol, PPP stand for point to point protocol, HTTP stand for hypertext transfer protocol, SMTP stand for simple mail transfer protocol, and POP stand for post office protocol. So let us discuss one by one. First, TCP/IP. So this is the protocols which performs the communication between the different interconnected devices. Okay, so different interconnected devices can be communicated with the help of this protocol. It is also used as a communication protocol in a private computer network as well as on internet. Okay, so it can be used in private network as well as it can also used over the internet. As already mentioned, it is the model, or TCP/IP is the protocol through which internet works. So data is exchanged over the internet by providing end-to-end communication that identify how it should be broken into packets, addressed, transmitted, routed and received at the destination. See, one concept is there. Okay, suppose you want to transfer the data or transmit the data from one computer to another. The source computer is known as receiver, sender, and the destination computer is known as receiver. Okay, so whenever you perform the communication using sender and receiver mechanism, the entire data will be broken into different packets. These packets are addressed. After getting the address, or we can say after performing the addressing of that packets, these packets can be transmitted over the network. Okay, and where to transmit is performed by the routed. It means the actual destination of the packets is decided by the router or routed. After that, it is received at the destination side. So this way the communication is performed. The entire data cannot be transmitted from one computer to another or one device to another. It is transmitted through packets. Packets are addressed, transmitted, routed and received. Now coming to FTP. FTP stands for file transfer protocol, which is used to transfer the files from your computer to internet or download the files from internet to your computers. Okay, vice versa is possible. This is very important protocols. If we go for example for FTP, suppose using any social media like Facebook, WhatsApp, Twitter,
or Instagram, you are uploading the image, it is possible with the help of FTP. Suppose you are downloading any important image, it is through the file transfer protocols. Now coming to HTTP. HTTP is used to access the particular website over the World Wide Web. Okay, so it is basically defined, or this protocol basically defines that how the messages are formatted and transmitted over the network. Okay, as well as how the action will be initiated while any web client requests any web pages from the web server. You know very well what is web server. Web server is a computer which stores the information about a one particular website. Okay, and what is browser? Web browsers are, you know very well, Google Chrome, Internet Explorer, okay, Chrome, Mozilla Firefox, like that. So these browsers at the client side, and they might request to the server side. So in this way the communication performs in the network. Okay, so here you see one example of HTTP. When you enter a URL in your browser, URL stands for Uniform Resource Locator. So this actually sends an HTTP command to the web server, directing it to fetch and transmit the requested web page. You could remember when you write any website name in the web browser, automatically you see HTTP inserted, because this is the default protocol to access the World Wide Web, right? Next is SMTP. SMTP stands for Simple Mail Transfer Protocols. Okay, and what is the use of this protocol? It is used to send the messages to other computers, users, based on email address. Okay, so using email address we can send or receive the messages. So this is SMTP. Next is point to point protocol. Basically what is point to point means one-to-one communication is there. Suppose one client is there and one server is there, so they can perform, we can say, one-to-one communication. Okay, and you can see data link layer communication protocol between two router directly without any host or any other networking in between. Okay, so it can provide connection, authentication, transmission, encryption and compression. So basically in data link layer, two different devices can be communicate with each other directly. Okay, so they can authenticate the connection, they can transmit the data, as well as they can encrypt it and compress the data as per the requirement. So point to point protocol is used for one to one communication. Next is POP3, that is Post Office Protocol 3. It is the extended version of SMTP. SMTP is used to send or receive the mails through email addresses. So here is also we can perform sending or receiving the mail through to or from the computers. Okay, here the scenario is different. The communication is performed offline. Okay, you can access the email on your computers offline, you can prepare your mail, and you can wait for online connection, and once the internet connection is established, you can send or receive the mail accordingly. Okay, so offline mail facility is provided by the POP3. Now coming to mobile processor. So mobile can be correlated with the computers. Why? Because we are having output unit like monitor in computers, whereas you can see touch screen or display screen in the mobile. If we want to provide the input, we can provide the input with the help of keyboard in computers, but in mobile we can provide the input through the touch screen, or we can say manual keypad. Like this, we are having processor in mobile. Okay, we are having a storage unit in the mobile, just like as the computer hard disk and processors. Okay, although the variant are different, okay, although the variants is there, but still the we can say mechanisms are same. Okay, so let us see.
So wireless protocols work by allowing networking devices to exchange information through the use of airwaves and don't require wires to achieve this. Wireless protocols can be divided into three categories: long, medium and short range. So these are based on the distance cover. ठीक है, इसको हम देखेंगे आगे. Now coming to remote logging. So what is remote logging? Suppose we want to perform the connection between the two computers which are not besides to each other or don't belongs to the same buildings. What we can do? We can perform the remote logging. So what is remote logging? Using one computer we can access the another computers. Okay, you have seen different we can say websites or softwares regarding that. We can access one computer to another by using some remote login softwares. Okay, different remote login softwares are available. We can also access the remote login using the Google Drive, OneDrive, Dropbox, as well as the different connections which are available. Okay, so remote login is used to access any computers for storing the device or access the device. Now coming to mobile communication protocols. So here you can see three types of protocol: GSM, GPRS and WLL. GSM stand for global system for mobile communication, general packet radio services or system. WLL stand for wireless in local loop. Okay, so let us see what is GSM. Basically GSM is the technology of mobile, okay, which is used for second generation computers. Okay, and GSM architecture is layered model that is designed to allow communication between the two different systems. The lower layers assures the services of the upper layer protocols. Okay, so GSM is basically a service, ठीक है, to enable the 2G communication in network or mobiles. Now next is GPRS. What is GPRS? General packet radio services. Basically this is used to connect the mobile with the internet up to the speed of 114 kbps. What is the minimum speed? 56 kbps. So mobile phones can be connected with the internet earlier, not now, okay, that is up to 114 kbps. So basically it is the revolution, because at that time internet on the mobile is just was just a dream. Okay, and at that time we are getting the internet over the GPRS in the mobile system. So it is the invention or milestone of getting the internet on the mobile. Okay, so GPRS uses the mobile data to communicate with the world wide web. Now next is WLL. WLL stand for wireless in local loop. Okay, so the we can say communication, voice communication can be performed in a particular area like a district. Okay, so all the computer belong to a district having the WLL phones, and these phones will be work in that particular area only, and the area is limited to 65 to 80 kilometers. So different computers, different mobiles or different WLL can be connected with each other with the help of we can say office which is located at the center, and all the communicating devices can be connected with the each other. So WLL is very limited in connection. Okay, as well as WLL has just like a phone, okay, mobile phones, clumsy phone, we can say clumsy mobile phones, and with it is having 30 message capacity and around 50 users content can be saved. Okay, so it is the initial level invention of mobile phones. So let us see now the WLL is in where we can say with some more comes with more features like internet connection via modem, data services, voice services and fax services. Now next is voice over internet protocol. In earlier time we generally recharge our data as well as voice data. Okay, we were having the separate account for voice data as well as we can say data used to connect the internet. Now these two technology have been merged and we use VoIP, that is voice over internet protocol. So VoIP is integrated with internet data. Okay, so we can easily perform the communication with the help of only one recharge.
So transmission medium used for the same is wireless medium definitely. So this transmission medium can perform the transmission of voice data in packets using IP rather than traditional circuit transmission of the PSTN, public switched telephone network. Now coming to again mobile processor. So mobile processor, as we seen, there is a similarity. And what is the similarity? That we are having storage, we are having display devices, we are having we can say multiple connections using the mobile processor. So all these, like we can say CPU is the brain of computer, in the same way system on a chip is the brain of mobile computers. Okay, so processor of mobile is known as system on a chip. So see here, actually we are seeing the different things in very we can say lucid manner, or we can summarize manner. Okay, we are not going in details because we have to know about the different aspect that is related to computer network and applications. Now coming to Wi-Fi and WiMAX. Wi-Fi, wireless fidelity. Okay, wireless fidelity means the computers can be connected with, or we can say different gadgets can be connected with the each other with the help of some wireless means. Okay, and this wireless means is provided by the Wi-Fi. So basically Wi-Fi is the standard which is defined under IEEE 802.11x. IEEE stands for Institute of Electrical Engineering Enterprises. Okay, so wireless fidelity is used to perform the communication in a short range. If we go for extended range, we can use WiMAX. So WiMAX is used to communicate the, or we can say connect the different gadgets with highest speed. Okay, speed can be higher, and area covered by the WiMAX is more than Wi-Fi. Generally it covers around 35 to 40 kilometers. Okay, and nowadays you can see WiMAX at the various public platform like airport, like railway stations and like markets. Okay, so WiMAX is very we can say newly invented technology to communicate or spread the internet. Now coming to transmission media. Transmission media means the communication can be performed with the help of whether wireless or wired. Okay, so this wired or wireless medium is known as transmission media. So if we want to perform the communication, we can perform with the help of transmission media, or sometimes is known as transmission medium. So don't get confused, both two terms are same. So how we can see, we can see receiver and we can see sender. When sender want to perform the communication with receiver, so they can perform with the help of transmission, and this transmission is required any physical connection or virtual connection between the sender and receiver. And transmission devices basically perform the communication between two type of network, or we can say two types of person. Okay, so let us see communication media, guided media and unguided media. So guided media consists twisted pair, coaxial cable, fiber optics, and unguided media consists microwave, radio wave, satellite links and infrared. Not only this, we can add more communication media nowadays. Okay, so we are discussing only this. So guided media means wired connection, okay, which transmit the data through one computer to another or one devices to another with the help of some physical medium, and signals are transmitted, okay, from source to destination or destination to source whenever required. Unguided media, wireless connection with the help of some devices which are stored at the station and via the receiver side, and the communication can be performed. So very first, twisted pair. What is twisted pair? 8 wires of connections which are twisted to each other, okay, and they perform the communication. It is the cheapest medium of communication, right? So twisted pair can be shielded twisted pair and unshielded twisted pair. So you can see UTP and STP. Basically UTP is used to we can say communicate the computer with the help of unshielded twisted pair or UTP.
okay, different cables are connected with each other using the crosstalk. STP also having the crosstalk, but different is that it is not a, we can say, shield with another plastic coats. Okay, if you see the figure, you can easily recognize. You can see UTP, all two wires are connected with some, we can say, plastic covers here, PVC covers here, and this is what shielded twisted pair. You can see unshielded twisted pair. So total 8 wires of communication are directly performing the communication, okay, over it. So you can see the colors are brown and white brown, green and white green, blue and white blue, and orange and white orange. Okay, so this way we can use UTP and STP. This is the very common medium of communication using the wired medium. Okay, अभी आपने जैसे कंप्यूटर नेटवर्क देखा होगा, कंप्यूटर लैब में देखा होगा, तो वहाँ हमने एसटीपी ही यूज़ किए हुए हैं, जहाँ पे आपके वायर के केबल्स होते हैं और उसको हम RJ45 में कनेक्टर करते हैं, ठीक है। और उसका एक एंड जो होता है वो कहाँ होता है, आपके सीपीयू में होता है, और दूसरा एंड जो होगा वो किस में होगा, स्विच या राउटर में होगा, राइट। तो ये यूटीपी और एसटीपी के काम होते हैं। नेक्स्ट इज कोएक्सियल केबल। कोएक्सियल केबल इज अ टाइप ऑफ इलेक्ट्रिकल केबल कंसिस्टिंग ऑफ एन इनर कंडक्टर। ओके, यू कैन सी इनर कंडक्टर एंड सराउंडेड बाय कॉन्सेंट्रिक कंडक्टिंग शील्ड विच आर सेपरेटेड बाय डाई इलेक्ट्रिक इंसुलेटिंग मटेरियल्स। ओके, सो वेरी फर्स्ट यू कैन सी आउटर जैकेट, देन ब्रेडेड शील्ड, दीज आर द ब्रेडेड शील्ड, एंड दिस वन इज फॉइल शील्ड, दिस वन इज सेंटर कंडक्टर, एंड बिफोर इट डाई इलेक्ट्रिक। ओके, सो ये जो आप देख रहे हैं, ये जो ब्लैक कलर का आप जो जैकेट देख रहे हैं, आउटर जैकेट और डाई इलेक्ट्रिक, ये पीवीसी के बने होते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए सिल्वर फॉइल होती है, उसके ऊपर जो होता है ये मैच्ड आपके कॉपर वायर होते हैं, और अंदर जो होता है वो सेंटर कंडक्टर होता है जो मेन कम्युनिकेशन का काम करता है, ठीक है। तो ये जो वायर से देखने में बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, बट लेकिन बड़ा सिंपलेस्ट है। जो सिटी केबल के केबल आपने देखे होंगे, ठीक है, जो केबल का केबल जो होता है, डिजाइन जो होती है वो यही होती है, ठीक है, सिटी केबल का ही वायर है, ठीक। नाउ कमिंग टू ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर इज द लेटेस्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन वेयर द कम्युनिकेशन इज परफॉर्म थ्रू लाइट। द कोर बाय द फिनोमिनन ऑफ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन इज परफॉर्म द प्रॉपर कम्युनिकेशन। ओके, एंड कर्व पाथ में आपकी जो डिवाइसेस, जो आपकी कहना चाहिए लाइट से ट्रेवल करती है लाइक दिस वे, ठीक है, कर्व आपका बनेगा कंप्लीट कर्व, जिगजैग जिसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है आपका ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक बार हम देख लेते हैं एडवांटेज डिसएडवांटेजेस सभी के, ठीक है। तो व्हाट इज कोएक्सियल केबल, यू कैन सी एडवांटेजेस, इसके इनएक्सपेंसिव होती है, ठीक है। कोएक्सियल केबल आपकी इनएक्सपेंसिव होगी, बहुत कम इसकी केबल होगी, इजीली इसको आप एक्सपांड कर सकते हैं, वाइडली यूज्ड होती है, ठीक है। ट्विस्टेड पेयर का काम क्या होगा, इजीली इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं, कैपेबल ऑफ हाई स्पीड ऑफ लेन, ठीक है, लेन की जो मैक्सिमम स्पीड है आप इससे ले सकते हैं। कॉस्ट इसकी बहुत कम होती है, सबसे कम जो कॉस्ट होती है वो अल्टीमेटली ट्विस्टेड पेयर की होती है इंटरनेट कम्युनिकेशन के लिए। फाइबर ऑप्टिक्स में क्या होगा कि स्पीड इसकी बहुत ज़्यादा होगी और लॉन्ग डिस्टेंस में भी ये ट्रेवल कर सकता है, राइट। अब यदि हम बात कर रहे हैं कोएक्सियल केबल के डिसएडवांटेजेस की, ओके, सो सपोज कोएक्सियल केबल यू कनेक्टेड, जैसा आपने देखा होगा सिटी केबल आपकी कनेक्टेड होती है, एक कॉमन केबल जाती है और बहुत सारे कनेक्शन उसमें दे देते हैं, ठीक है। अब यदि आपकी वो कॉमन केबल ही ख़राब हो जाए तो आपका नेटवर्क जो है पूरा डाउन हो जाएगा, ठीक है। डिस्टेंस इसकी बहुत लिमिटेड होती है, बट आपको लग रहा होगा कि ये तो पूरे सिटी में फैला हुआ होता है, तो उसका रीज़न ये होता है कि बीच में एम्पलीफायर लगे होते हैं जो सिग्नल्स रिजनरेट करते हैं, राइट। नेक्स्ट इज ट्विस्टेड पेयर। ट्विस्टेड पेयर के लिए आपको क्या होगा कि इंस्टॉलेशन जो प्रोसीजर है इसकी, अल्टीमेटली इसके लिए आपको इंटेलिजेंसी होनी चाहिए या फिर आपको नॉलेज होना चाहिए, तभी आप इसका इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट इज फाइबर ऑप्टिक्स। कॉस्टली होती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, इंस्टॉल करना बड़ा हार्ड होता है इसको, और बॉन्डिंग जो है इतना इजी नहीं होती, ठीक है। दो फाइबर ऑप्टिक्स को एक साथ कनेक्ट करना बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मैकेनिज्म है, ठीक है। यदि हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो एक्सपर्ट हैंड की ज़रूरत होगी वो फाइबर ऑप्टिक्स में होगी, बिकॉज इसके लिए पूरी टीम होती है जो पूरी अल्टीमेटली इंस्टॉलेशन प्रोसेस को कंप्लीट करती है, राइट। तो ये आपके एडवांटेज डिसएडवांटेज हो गए ट्रांसमिशन मीडियम वायरलेस के, वायर्ड के लिए। कमिंग टू वायरलेस मीडिया।
वेरी फर्स्ट इज रेडियो वेव. सो व्हाट इज रेडियो वेव? विच रेंजेस द फ्रिक्वेंसी फ्रॉम 3 हर्ट्ज टू 3 गीगाहर्ट्ज. ओके, एंड बेसिकली इट इज़ यूज टू ट्रांसमिट थ्रू AM एंड FM, दैट इज एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन एंड फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन. दिस वेव्स यूजेस आइनोस्फेयर एज शोन इन द डायग्राम फॉर द सिग्नल ट्रांसमिशन. इट कैन बी ट्रांसमिटेड ऑन लॉन्ग डिस्टेंस, ठीक है, बहुत लंबी डिस्टेंस में भी जा सकती है. एंड बेसिकली इट इज़ यूज टू परफॉर्म द कम्युनिकेशन बिटवीन द वॉकी टॉकी और टू सफिशियंट डिस्टेंस विद इन अ सिटी. AM और FM रेडियो ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है. तो आपने जो देखा होगा सिस्टम जिसके थ्रू ब्रॉडकास्टिंग होती है, ठीक है, तो रेडियो वेव होती है. जैसे आपने कई पुलिस पर्सनल का देखा होगा कि हैंडसेट उनके लगे होता है जिसमें साउंड कंटिन्यूसली चलते रहते हैं, कम्युनिकेशन चलते रहता है. और आपने देखा होगा कि जो FM चलता है, ठीक है, तो FM यहाँ पर अल्टीमेटली किसके थ्रू प्ले होता है? वो रेडियो वेव के थ्रू प्ले होता है. एडवांटेज यू कैन सी, एक अल्टीमेटली अच्छे एरिया को कवर करता है, बड़ा एरिया को, ठीक है, और हर डायरेक्शन में ये अल्टीमेटली जा सकता है. और ये जो है, ठीक है, बॉल को भी क्रॉस कर सकता है, मीन्स फिजिकली यदि कोई वेरियर से तो उसको भी क्रॉस कर सकता है. दीज वेव्स फैसिलिटेट्स द कम्युनिकेशन इन इन एक्सेसिबल एरिया, ठीक है, जहाँ अल्टीमेटली कम्युनिकेशन पॉसिबल नहीं होता है, तो वहाँ के लिए बहुत ही ये फिजिबल है. इट इज़ नॉट नीडेड टू फिजिकली अलाइन ट्रांसमीटर एंड रिसीवर एंटीना, ठीक है, इसलिए एंटीना की हमको जरूरत नहीं, डायरेक्ट हमारे पास डिवाइस उसमें ये रिसीव हो जाता है. इट इज़ एक्सपेंसिव एंड अनसिक्योर्ड कम्युनिकेशन मीडियम, ठीक है, पब्लिकली ईजिली एक्सेसिबल है, ठीक है, और बहुत सारे ऐसे अल्टीमेटली अनवांटेड सिग्नल्स भी इसमें कैच हो जाते हैं जो हम नहीं चाहते हैं, तो इनसिक्योर यहाँ पर है ये, ठीक है. यदि हम बात कर रहे हैं तो बड़ी सेंसिटिव होता है, वेदर यदि ख़राब है तो अल्टीमेटली सिग्नल्स में इसमें इफेक्ट आने लगते हैं, ठीक है. अब यदि आपको अल्टीमेटली वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए रेडियो वेव्स यूज़ करनी है तो इसके लिए आपको डिपार्टमेंट कंसर्न से परमिशन लेना पड़ेगा, इसको आप डायरेक्ट यूज़ नहीं कर पाएंगे. नाउ वायरलेस मीडिया, नेक्स्ट माइक्रोवेव. तो माइक्रोवेव में क्या होगा कि अल्टीमेटली मीडिया वो होगा, ठीक है, एक टावर होगा जो अल्टीमेटली रिसीवर सेंड करेगा, सिग्नल सेंड करेगा, और दूसरा रिसीवर होगा, उसके पास भी एक डिवाइस होगी जिसमें वो अल्टीमेटली जो कम्युनिकेशन के थ्रू जो डेटा आ रहा है वो रिसीव होगा. तो यहाँ पर ट्रांसपोंडर और रिसीवर दोनों होते हैं, ठीक है. तो टू पैराबोलिक एंटीनास होते हैं, जैसा आपने डिश देखा, ठीक है, बिल्डिंग के माउंट पर इसको हम अल्टीमेटली रिसीवर सेंड करने के लिए लगा देते हैं, ठीक है. और अल्टीमेटली क्या होगा, टफ एरियाज़ में भी आप इजीली कम्युनिकेट कर सकते हैं, हिली एरिया में आप कर सकते हैं. इसकी जो स्पीड है वो 16 Gbps है, ठीक है. अगेन ये अनसिक्योर्ड कम्युनिकेशन है, ठीक है, और अल्टीमेटली फिजिकल हैजर्ड इसके लिए बहुत ज़्यादा वो होते हैं, ठीक है. जहाँ वेदर वगैरह ख़राब है वहाँ पर उसके सिग्नल्स उतने ज़्यादा अल्टीमेटली नहीं जाएंगे. और यदि इसकी अल्टीमेटली सिग्नल्स हमको अच्छे चाहिए तो इसकी जो हाइट हमको ज़्यादा रखना पड़ेगा और इसमें अल्टीमेटली कॉस्ट हमको बहुत ज़्यादा आएगी. कमिंग टू इंफ्रारेड वेव, इंफ्रारेड वेव जो होता है अल्टीमेटली नॉर्मल कम्युनिकेशन के लिए होता है, शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए होता है, ठीक है. जो आप वायरलेस रिमोट देखते हैं, टीवी का रिमोट हो या फिर आजकल बहुत सारे गेम्स आते हैं और उसके लिए जो रिमोट यूज़ होते हैं वो इंफ्रारेड वेव का यूज़ करते हैं, ठीक है. तो एडवांटेज देख लें, लाइन ऑफ साइट ट्रांसमिशन है 1-to-1, ठीक है. उसके बाद फिर गवर्नमेंट परमिशन की ज़रूरत इसमें नहीं है, ठीक है. इसके बाद हम देखें तो लेस डिस्टेंस ट्रांसमिशन के लिए बेस्ट ऑप्शन है हमारे पास. यदि हम बात करते हैं कि फिजिकल बैरियर की, यदि दीवार वगैरह या फिर सॉलिड फेस है आपके पास है, ठीक है, या फिर सॉलिड सरफेस आपके पास है, तो ये उसको क्रॉस नहीं कर पाएगा, ठीक है. और 1-to-1 कम्युनिकेशन है तो सिर्फ दो डिवाइस ही अल्टीमेटली कम्युनिकेट होगी, इससे ज़्यादा कम्युनिकेशन ज़्यादा डिवाइसेस में एक साथ पॉसिबल नहीं होगा. कमिंग टू सैटेलाइट कम्युनिकेशन, व्हाट इज सैटेलाइट कम्युनिकेशन? द कम्युनिकेशन थ्रू सैटेलाइट. ओके, आजकल जितने भी डिश टीवी आ रही है, सेट टॉप बॉक्स आप जो देख रहे हैं, जो कंसेप्ट आप देख रहे हैं, इट इज़ सैटेलाइट कम्युनिकेशन, ठीक है. इससे पहले कम्युनिकेशन कैसा होता था, अभी आपने जो माइक्रोवेव देखी थी, ठीक है. नाउ सैटेलाइट कम्युनिकेशन, तो इसमें जो कम्युनिकेशन होता है अल्टीमेटली वो उसमें आप देखेंगे कि एक साइड आपका सेंडर होता है, एक साइड रिसीवर होता है, बीच में मीडियम होता है जिसको हम सैटेलाइट कहते हैं. सेंडर अपने सिग्नल जो है वो अपलोड लिंक के थ्रू सैटेलाइट में स्टोर कर देगा और डाउन लिंक के थ्रू ये जो सिग्नल्स हैं ये रिसीवर साइड में रिसीव हो जाएंगे, ठीक है. तो यहाँ पर देखिएगा जो सैटेलाइट डिश है ये अल्टीमेटली कहाँ होना चाहिए,
अर्थ में होना चाहिए, और इसका जो कम्युनिकेशन होगा वो थ्रू सेटेलाइट होगा और ये ऑर्बिट में अल्टीमेटली इंस्टॉल्ड होता है। ठीक है, तो एरिया इसका काफ़ी बड़ा होगा, लाइन ऑफ साइट रिस्ट्रिक्शन की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जितने भी फिजिकल हैजर्ड्स हैं उसको ये क्रॉस कर सकता है, बिल्डिंग्स हो सकती है, टावर हो सकता है, नेचुरल माउंटेन है, ये सबको अल्टीमेटली क्रॉस करके एक डेडिकेटेड सिग्नल जो देता है। अर्थ स्टेशन विच रिसीव द सिग्नल्स कैन बी फिक्स पोजिशन और कैन बी रिलेटिवली मोबाइल। ठीक है, ऐसा नहीं है कि अल्टीमेटली फिक्स पोजिशन है वहीं पर ही ट्रांसमिट होगा। आपका जो सिग्नल्स है, आपको जो डिवाइस है, कहना चाहिए रिसीविंग डिवाइस है, वो मूवेबल भी हो सकती है। ठीक है, लाइक आप जैसे कहीं ट्रेवल कर रहे हैं, ट्रेन में है, एयर में है, तब भी अल्टीमेटली सिग्नल्स आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव यदि आप देखें जितने मीडियम से तो यही होता है। इंस्टॉलेशन इज एक्सट्रीमली कॉम्प्लेक्स। ठीक है, कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म, सिग्नल सेंड टू द स्टेशन एंड कैन बी इंटरप्टेड बाय एक्सटर्नल इंटरफेरेंस। ठीक है, सिग्नल्स अल्टीमेटली क्या होता है कि एक्सटर्नल इंटरफेरेंस से अल्टीमेटली डिस्टर्ब होते हैं, स्पेशली जब वेदर यदि ख़राब है तो आप देखेंगे कि इसमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आता है। लो एंटीना गेंस रिजल्ट इन ओवर क्राउडिंग ऑफ अवेलेबल बैंडविड्थ। ठीक है, तो एंटीना इसका जो है अल्टीमेटली अच्छे प्लेस में और हाई प्लेस में लगना चाहिए। नाउ प्रोटोकॉल स्टैक, व्हाट इज प्रोटोकॉल स्टैक, डिफरेंट प्रोटोकॉल्स। ठीक है, प्रोटोकॉल स्टैक और नेटवर्क स्टैक इज इम्प्लीमेंटेशन ऑफ कंप्यूटर नेटवर्किंग प्रोटोकॉल। ओके, सो शूट ऑफ मीडियम ऑफ ट्रांसमिशन प्रोटोकॉल स्टैक इज अ सॉफ्टवेयर इम्प्लीमेंट दीज सूट्स इन अ शूट। इंडिविजुअल प्रोटोकॉल्स आर डिजाइन टू अचीव वन कॉमन गोल। ओके, सो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स कैन बी अरेंज्ड इन ऑर्डर टू सी द नेटवर्क स्टैक। स्टैक मीन्स द प्रोटोकॉल्स विच आर कनेक्टेड विथ ईच अदर। ओके, और डिफरेंट लेयर विच आर कनेक्टेड टू ईच अदर, सो इट इज़ क्विट सिमिलर टू TCP/IP मॉडल। ओके, सो वाइल इम्प्लीमेंटिंग प्रोटोकॉल स्टैक इज जनरली डिवाइडेड टू थ्री मेन पार्ट्स, मीडिया, ट्रांसपोर्ट एंड एप्लीकेशंस। सो दीज थ्री लेयर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, सो इन अ स्पेशल ऑपरेटिंग सिस्टम और प्लेटफॉर्म देर आर टू वेल डिजाइंड सॉफ्टवेयर इंटरफेस एग्जिस्ट, वन बिटवीन मीडिया लेयर एंड ट्रांसपोर्ट लेयर एंड वन इन ट्रांसपोर्ट लेयर एंड एप्लीकेशन लेयर। ओके, सो वी विल सी। सो नेटवर्क प्रोटोकॉल्स बेसिकली गिव्स द आइडिया अबाउट हाउ टू अरेंज द डिफरेंट प्रोटोकॉल्स इन ऑर्डर टू परफॉर्म द एफिशिएंट कम्युनिकेशन बिटवीन द टू डिवाइसेस ओवर द नेटवर्क। ओके, सो लेट अस सी अगेन, आई एम रिएट्रेटिंग, जो हम डिस्कस यहाँ कर रहे हैं ये बड़ा लिमिटेड है और इसको हम जो है एक समराइज फॉर्म में ले रहे हैं। यदि आप देखें तो इसके लिए हमको काफ़ी टाइम लगेगा लेयर का स्टडी करने के लिए या फिर मॉडल को स्टडी करने के लिए, तो यहाँ सिर्फ हम एक ओवरव्यू ले रहे हैं। सो इन OSI मॉडल, OSI स्टैंड फॉर ओपन सोर्स इनिशिएटिव हैविंग सेवन लेयर्स, वेयर इज इन TCP मॉडल यू कैन सी टोटल फोर लेयर्स। ओके, सो एप्लीकेशन प्रेजेंटेशन सेशन लेयर इज इक्वलेंट टू एप्लीकेशन लेयर ऑफ TCP/IP मॉडल, वेयर ट्रांसपोर्ट लेयर इज सेम, नेटवर्क लेयर इज इक्वलेंट टू इंटरनेट लेयर एंड डेटा लिंक लेयर एंड फिजिकल लेयर इज इक्वलेंट टू लिंक लेयर हेयर। ओके, सो यू कैन इजिली वी कैन से रिमेंबर इट, द शॉर्टकट इज फॉर OSI मॉडल इज PDNTSPA। ओके, सो PDNTSPA एंड हेयर यू कैन सी LITA लिटा। ओके, सो इन दिस वे यू कैन यूज यू कैन रिमेंबर द और मेमोराइज द लेयर्स ऑफ बोथ मॉडल्स। ओके, सेवन लेयर मॉडल, फोर लेयर मॉडल। नाउ कमिंग टू मॉड्यूलेशन, सो मॉड्यूलेशन स्टैंड फॉर हाउ टू परफॉर्म द कम्युनिकेशन। ठीक है, यूजिंग द सिग्नल्स, सो सिग्नल कैन बी कैरी फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर एंड हाउ दिस सिग्नल्स कम ट्रांसफर फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन इज डिफाइंड बाय द मॉड्यूलेशन। ओके, सो लेट अस सी द थ्री टाइप्स ऑफ मॉड्यूलेशन, एम्पलीट्यूड, फ्रिक्वेंसी एंड फेज मॉड्यूलेशन। सो यू कैन सी एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन इन वन स्टेप। ठीक है, सिग्नल्स विल बी इंक्रीज एट पर्टिकुलर टाइम, द सिग्नल्स विल बी नाउ डिक्रीज एंड दे विल बी मिनिमम, अगेन दे विल इंक्रीज देन दे विल मिनिमम। हेयर यू कैन सी द सिग्नल्स आर कंटिन्यूसली वी कैन से इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग एंड इन सम फेसेस। ओके, द इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग टाइम इज मोर। ओके, हेयर यू कैन सी इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग ऑफ द सिग्नल्स। ओके, बट ड्यूरिंग द डिफरेंट इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग ड्यूरेशंस, ओके, देर इज अ टाइम गैप। ओके, गैप इज मोर, हेयर गैप इज मिनिमम बट हेयर गैप इज मोर। सो AM
PM and FM. We are not going in technical terms, okay? We are simply, we can say, discussing the different modulations, okay? So here you can see modulation of wave by varying its amplitude used especially as a means of broadcasting and audio signals by combining it with the radio wave. So these are the audio signals and these are the radio wave, और यदि दोनों को मिलाएंगे तो देखिएगा ये वही कम्युनिकेशन हो रहा जो हमने अभी देखा था, ठीक है. फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन यू कैन सी इनकोडिंग ऑफ इन्फॉर्मेशन इन द कैरियर वेव बाई वेरिंग द इंस्टेंटेनियस फ्रिक्वेंसी ऑफ द वेव, ठीक है. तो वेव ऑफ देख लीजिए एक हमारे अल्टीमेटली कैरियर वेव है और हमने जो ऊपर ऑडियो सिग्नल्स लिए थे यदि दोनों को हम कैप दोनों को यदि हम लें तो बीच में हमको ये इंटरवल देते हुए जो है ये फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन इस फॉर्म में आप इसे डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है. नाउ कोलिजन, ठीक है. ऑब्वियसली क्या होता है कि कोलिजन होता है, कोलिजन इन वायरलेस नेटवर्क, ठीक है. तो कोलिजन मीन्स क्या होगा कि यदि अल्टीमेटली हमको कम्युनिकेशन करना है और पैकेट्स हमारे नेटवर्क ट्रैफिक में हैं तो यहाँ पर कोलिजन का इशू आएगा, ठीक है. और हम क्या काम करेंगे इस कोलिजन से बचने के लिए, कुछ यहाँ पर मॉडल यूज़ करेंगे और जो मॉडल हमारा नाम है उसका नाम है CSMA और CD मॉडल, कैरियर सेंस मल्टीप्लेक्सेस और कोलिजन डिटेक्शन, ठीक है. सो इन दिस व्हेन अ डिवाइस वांट्स टू ट्रांसमिट डेटा इट नीड्स टू फर्स्ट सेंस द कैरियर, इट फर्स्ट चेक द सिग्नल्स ऑफ कैरियर लाइन और एनी अदर ट्रांसमिशन, इफ एनी ट्रांसमिशन ऑलरेडी देयर इट वेट्स फॉर इट्स टर्न अदर स्टार्ट्स ट्रांसमिटिंग द डेटा. इसको देखिए अच्छे से समझते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है. कम्युनिकेशन परफॉर्म हमारा यहाँ से स्टार्ट हुआ, फ्रेम हमारे अल्टीमेटली पैकेट्स यहाँ पर आए. अब हमने देख लिया कि चैनल आइडल है क्या, मीन्स फ्री है क्या. यदि फ्री है तो क्या होगा, ये ट्रांसमिट होगा, CTS रिसीव्ड होगा, एक्नॉलेजमेंट रिसीव्ड होगा एंड यहाँ आप देखें तो एप्लीकेशन डेटा जो है वो ट्रांसमिट हो गया है, ठीक है. और यहाँ पर जो कम्युनिकेशन है एंड हो गई है. लेकिन यदि हम बात करें कि हमारा जो सिग्नल्स था वो आइडल नहीं था या चैनल आइडल नहीं था और हम क्या काम कर रहे हैं, वेट हमको करना पड़ेगा क्योंकि बिजी है. तो यहाँ पर वेट स्टेट में जाके हम फिर से इसको आइडेंटिफाई करेंगे कि अल्टीमेटली फ्री हुआ है या नहीं हुआ, ठीक है. अब मान के चलिए कि सिग्नल तो चैनल तो आइडल था, हमने ट्रांसमिट भी कर दिया लेकिन वो एक्नॉलेज नहीं हुआ, तो उस केस में क्या होगा, यहाँ से वो वापस चला जाएगा, ठीक है, जब तक ये प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट नहीं होगा, ठीक है. अब आप देखें चैनल यदि आइडल है और अल्टीमेटली जो है ट्रांसमिट करने के लिए कुछ नहीं है तो यहाँ पर जो अल्टीमेटली एप्लीकेशन डेटा लेयर जो है ये एक्टिवेटेड रहेगी. ठीक है, तो एरर चेकिंग करेक्शन आप देखें. एरर अकर्स व्हेन आउटपुट डजंट मैच विथ इनपुट, ठीक है. यदि अल्टीमेटली आउटपुट और इनपुट मैच नहीं हो रहा है इट मीन्स प्रॉब्लम है. ड्यूरिंग ट्रांसमिशन डिजिटल सिग्नल कैन बी रिफ्लेक्टेड बाय नॉइज एंड व्हाइल ट्रेवलिंग फ्रॉम वन सिस्टम टू अनदर बाइनरी बिट ऑफ डेटा में गेट्स एरर, ठीक है. अल्टीमेटली ट्रांसमिशन हुआ, सिग्नल्स प्रॉपर नहीं पहुँचे तो ऑब्वियसली ये कैसे क्यों होगा, ड्यू टू नॉइस और सम डिस्टर्बेंस. इस केस में क्या होगा, जो बाइनरी जो नंबर्स हैं वो चेंज हो जाएंगे, ठीक है, 0 से 1 और वाइस वर्सा भी हो जाएंगे. एरर डिटेक्शन इज टेक्निक विच इज़ यूज टू ऑब्जर्व चेंज इन नॉइस और डेटा ड्यूरिंग ट्रांसमिशन, ओके. सो बेसिकली इट इज़ यूज टू इंश्योर द प्रॉपर डिलीवरी ऑफ डेटा फ्रॉम सोर्स कंप्यूटर टू डेस्टिनेशन कंप्यूटर्स, ठीक है. सो फॉर दिस एरर डिटेक्शन मिनिमाइज द प्रोबेबिलिटी ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ एनी इनकरेक्ट फ्रेम, ठीक है. सो टू मैकेनिज्म हियर, एरर डिटेक्टिंग एंड एरर करेक्टिंग. सो एरर डिटेक्टिंग मीन्स इफ द डेटा इज ट्रांसफर फ्रॉम वन कंप्यूटर टू अनदर वी विल सी वेदर द डेटा इज वी कैन से सेंडिंग टू द डेस्टिनेशन एट द सेम फ्रिक्वेंसी और सेम साइज और नॉट. इफ इट इज़ नॉट देन एरर डिटेक्शन मैकेनिज्म विल आइडेंटिफाई द फॉल्टी प्लेस और वी कैन से फॉल्टी डेटा दैट इज नीड टू बी रिप्लेस्ड विद ओरिजिनल वन, ओके. सो विद दिस वी यूज द पैरिटी चेक. पैरिटी चेक मीन्स द चेकिंग ऑफ 0 बिट 0 एंड 1 to 1, मीन्स 0 एट द सेंडर साइड, 0 एट द रिसीवर साइड, 1 एट द सेंडर साइड एंड 1 एट द रिसीवर साइड, ठीक है. इन दिस वे वी कैन डिटेक्टिंग द कोड्स. इफ यू फाइंड द फॉल्टी कोड और फॉल्टी डेटा देन वी सेपरेट द ओरिजिनल मैसेज फ्रॉम एरर डिटेक्टिंग कोड, ठीक है. यहाँ पर अल्टीमेटली हमने कुछ कोड भी इंक्लूड किए थे जिसके थ्रू मैकेनिज्म हो रही थी. जब अल्टीमेटली क्या होगा
कि जब एरर करेक्ट हो गई, सब कुछ करेक्ट हो गया, आपका पैरिटी चेक हमारी होके आ गई, तो आपका जो अल्टीमेटली एडिशनल मैसेजेस थे जो आपने ऐड किए थे चेक करने के लिए, उसे आप हटाएंगे और अल्टीमेटली ट्रांसमिशन या कम्युनिकेशन यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। मीडिया एक्सेस कंट्रोल, ओके। यहाँ देखिए दो एड्रेस होते हैं, मैक एड्रेस एंड आईपी एड्रेस। मैक एड्रेस के थ्रू क्या होगा कि आप डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो डिवाइस का जो एड्रेस होता है मैक एड्रेस, ये बेसिकली ईथरनेट कार्ड और लैन कार्ड का एड्रेस है, राइट। और ये जो एड्रेस होता है ये कौन देता है, जो मैन्युफैक्चरर होता है लैन कार्ड या ईथरनेट कार्ड का, ये उसे प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये फिजिकल एड्रेस होता है, इसमें आप देख लीजिए टोटल 12 इसमें डिजिट्स होते हैं। फर्स्ट 6 डिजिट्स शोज द ऑर्गेनाइजेशनल यूनिक यूनिक आइडेंटिफायर, वेयर लास्ट 6 डिजिट्स शोज द नेटवर्क इंटरफेस कंट्रोलर स्पेसिफिक, ओके। सो टोटल 48 बिट एड्रेस होता है, यदि आप देखें तो 6 बिट एड्रेस है, 6 बाइट एड्रेस है, ओके। और अल्टीमेटली हार्डवेयर का एड्रेस होता है, हमने देख लिया, इसको NIC भी कहते हैं, ठीक है। और ये यूनिक होता है, हर एक डिवाइस का अपना अपना अलग अलग होता है, ठीक है। एग्ज़ाम में क्या होगा कि आपको कोड दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि कौन सा एड्रेस है, तो वो या तो मैक एड्रेस होगा या फिर आईपी एड्रेस होगा। यहाँ यदि आप देखें तो ए से एफ तक की वैल्यूज ली है, ABCDEF, आपको पता है हेक्साडेसिमल नंबर्स होते हैं, ये यहाँ यूज़ हो सकता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर आगे हम नेक्स्ट सेशन में राउटिंग से कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू।